24 घंटा राज्य में मौसुमी दुर्बल रही मुख्यतः भाव किसी अंचल विजुली घड़घड़ी जनित वर्षार प्रभाव रही देखा आम बर्तमान जो रही प्रमुख वर्षा विंझारपुर जाजपुर ठारे सर्वाधिक 85 मिलीमीटर, बेतनटी मयूरभंज 85 मिलीमीटर, नीलगिरी बालेश्वर ठारे 80 मिलीमीटर और भद्रक ठारे 74 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर बर्तमान जो पाणीपाग नियामक रोचे मुख्यतः भाव मौसुमी जनित जो निम्नचाप रेखाटी रोचे आमर तार साधारण अवस्था ठार उत्तर रोचे हिमालय पाददेश बर्तमान तार अवस्थिति रोचे एवं आउ गोटे घूर्णिबल रोचे जहाँ वायुमंडल 3.1 ରୁ 5.8 किलोमीटर मध्य सक्रिय रही जोटा कि पूर्व झारखंड और तार आखपाख अंचल जो पाणीपाग नियामक रोचे मौसुमी दुर्बल रोथुवार बर्तमान ओडिशार जो वायुमंडल तापमात्रा वृद्धि होती उपस्थित जो जलीय बाष्प उत्तप्त वायुमंडल संस्पर्श में आसी राज्यर विभिन्न अंचल में विक्षिप्त वर्षा करुचे बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा लगी रही आगामी 24 घंटे देखा आम किसी जिले में बिजुली घड़घड़ी प्रभाव अधिक रही संभावना रोचे खास करके उत्तर ओडिशा मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर ढेंकानाल केन्दुझर देवगढ़ सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर बरगढ़ अनुगुल दक्षिण ओडिशा बहुत कंधमाल गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी ये सब जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा संभावना रोचे तेणु आम येलो वार्निंग जारी कर आगामी 4 ରୁ 5 दिन पर्यटन जेहेतु मौसुमी बर्तमान निम्नचाप रेखा तार साधारण अवस्थान उत्तर रोचे तेणु राज्य में विक्षिप्त वर्षार संभावना रोचे खास करके बर्तमान जो देखा 1 जून रु आज 28 अगस्ट मध्य राज्य में पाखापाखि 976.1 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर जहाँ स्वाभाविक वर्षा 884.2 मिलीमीटर तुलन में 10% अधिक रही बर्तमान जो देखा आमर पाखापाखि 6टी जिले में आमर खास करके देवगढ़ और ढेंकानाल बौद्ध नयागढ़ रायगड़ा कोरापुट ये स्वाभाविक ठार अधिक वर्षा रेकर्ड कर केवल कंधमाल जिले में आमर स्वाभाविक ठार अत्यधिक वर्षा अर्थात जोटा कि 60% कि अधिक वर्षा रोचे जोटा 64% वर्तमान सुधा अधिक वर्षा रेकर्ड कर अर्थात अवशिष्ट जो 23 जिला रोचे से आमर स्वाभाविक वर्षा वर्तमान सुधा रेकर्ड कर जेहेतु मौसुमी दुर्बल रोचे तेणु दिन तापमात्रा आमर स्वाभाविक ठार अधिक रोचे खास कर उपकूल अंचल गुळुगुळि अनुभूत होची आमर डे 4 और डे 5 अर्थात देखा पाखापाखि आमर जोटा कि रोचे 28 29 30 और 31 1 तारीख ये जो 2 दिन 31 और 2 रे आमर बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षार संभावना रोचे तेणु किसी जिला को वार्निंग जारी कर